बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल टेक शो। आज हम आए यूनिवर्सिटी में जो फाइबर डाली थी हमने पहले, उनको फाइबर को सप्लाइज करने, तो सप्लाइज करने के लिए दिखाते हैं आपको किस तरह फाइबर को मैनेज किया जाता है। लेबल प्रिंटर से टैग किस डिपार्टमेंट से कौन सी फाइबर आ रही है, किस तरह टैग किया जाता है, वो भी दिखाते हैं। और जनाब आपको जो फाइबर का पूरा प्रोसेस है, किस तरह सप्लाइज होते हैं, सप्लाइज मशीन, हर चीज़ आपको दिखाते हैं। जो है ना, ये केबल है सबसे छोटी, ये वाली। अब इसके बराबर हमने सारी जो है ना कट कर देनी है, और ये पीछे टैग लगाने हैं, इनके इधर पीछे टैग लगाएंगे, तो इसलिए दोबारा टैग लगा रहे हैं। सबसे पहले कौन सी केबल आ रही है हमारे पास? सबसे पहले आ रही है F3। अब हम लगाएंगे जनाब F3 वाला टैग। ये टैग पकड़ेंगे, ये देखें F3 है, ये F3। अब इसके ऊपर रखेंगे ये शीशा टेप, और इसे लगा देंगे जनाब इस जगह पे। ये टैग लग गया। अब इस तरह सारे टैग लगाने हैं। आगे आ गई है जनाब हमारे पास केबल, मेन आईटी रूम की केबल है। इसके ऊपर टैग लगाएंगे मेन आईटी रूम का। ये मेन आईटी रूम। अब इसे करेंगे हम सेव, ये शीशा टेप के साथ, स्कॉच टेप कहते हैं इसे। मेन आईटी रूम। उसके बाद आ गई जनाब केबल हमारे पास डबल F फर्स्ट फ्लोर। ये जनाब सारे नंबर लग गए हैं, ये देखें। ग्राउंड फ्लोर 1, F1, F2, इसी तरह सबको हमने नंबर लगा दिए हैं। अब इनको जो है ना कट कर और ODF में इसे डालकर, इसे ऊपर से इसका फाइबर उतार कर इसे सप्लाइज करके मैनेज कर से इसका ना PVC उतारना, फाइबर का जो ऊपर वाली फाइबर है, इस हिसाब से उतारना है, जो है ना नीचे फाइबर को काटना लगे। ये चीज ये जनाब होगी। अब नीचे निकली है फाइबर की ट्यूब। अब इसे हमने करना है इधर से अलग, इसे इसका ये भी टूल है, इसमें डालकर इसे ऐसे खींच लेंगे। और इसके बाद इसका स्टीपर भी है, ये वाला, ये स्टीपर, इससे भी हम इसे
ट्यूब को ऊपर से अलग कर सकते हैं। जी सर, मोटरसाइकिल की चाबी मिल गई ना? हाँ जी। प्लास्टिक पेचकस कर दे। ज़ीरो वन लॉसेस, ये भी सप्लाईज ठीक है। ना फाड़ स्लीप ले जाते ऊपर ले जाओ, स्लीप पकड़ना। ये हीट के लिए रखना इसे। ये हीट है। पहले जो किए हैं इधर कनेक्शन निकाले, वो 3 ये स्लीवें और ये वाला जो है आगे बाईपास करवाना आगे वाली कैबिनेट पे। ये हीट खत्म। ये देखें, ये हीट होगी।
रख दे यार। आप लोगों ने देख लिया फाइबर का काम, सप्लाइस। ये फाइबर जो है ना, ये जनाब इंटरनेट की केबल है। ये इंटरनेट, टेलीफोन और जनाब आईटी की दुनिया में इस्तेमाल होती है। ये जितनी मर्ज़ी आप इसकी लेंथ डाल दें, अमेरिका से लेकर चाहे दुनिया के एक कोने से लेकर दूसरे कोने तक आप डाल दें, ये फाइबर जो है ना, इस पे इंटरनेट चलता है। कॉपर जो है Cat 6 की केबल, वो सिर्फ 100 मीटर उसका